नमस्कार दर्शक बंधु ओडिया फिटनेस गोटे नुआ वीडियो को आपण मानक स्वागत। आज वीडियो आसतु जाना थंडा काश और कफ समस्या आपण मैंने किपरि घर उपाय पाइपर मुक्ति। तेज भिडियो संपूर्ण देखा पूर्व प्रथम आम चैनल को सब्सक्राइब कर पाखे बेल आइकन टी बजाई दिंतु। दर्शक बंधु थंडा काश कफ समस्या एपरी एक समस्या जहाद्वारा आमको बहुत कष्ट अनुभव होता है। साधारणतः छाती में कफ जो जमा हो जाए आमको काश होता है एवं ठंडा होता है। साधारणतः शीत दिन आसिले यही समस्या अधिक देखा मिलता है। आते आमको छाती में कफ जमे आम छाती बहुत जंत्रणा होता है। तेज सब समस्या आपण मैंने किपरि घर उपाय पाइपर मुक्ति आम नहीं आसी गोटे घर उपचार आपण मैंने देखिपे मुझे किसी घर जिनस नहीं जो सब जिनस नहीं आपको घरे बहुत सहजरे आपको उपलब्ध हो देखिपे मुझे पान नहीं गोलमरीच नहीं आउ तुलसी पत्र नहीं पियाज खंडे नहीं आपड़ समस्ते जानी कि पान पत्र रे आंटी इनफ्लेमेटरी और आंटी फंगल गुण थाए जहाद्वारा कि आमर शरीर जो सब एलर्जी होता है आमर जो ठंडा होता है एलर्जी रू से आपन को से एलर्जी को टोटाल मारिदेव ये पान। आउ गोलमरीच आप जानी गोलमरीच आम देहपाई बहुत लाभदायक होता है। मुझे गोलमरीच नहीं आते आपको ठंडा होता है आपण मैंने साधारणतः जानी तुलसी पत्र सर्वप्रथम व्यवहार कराए। तुलसी पत्र भी मुझे नहीं मुझे गोटे नुआ जिनस नहीं से हूँ पियाज। ए बेसी डेरी करेंगे आसतु आरंभ करवा आज उपचार टी। आप प्रथम गोटे रु दुईटी पान नियंतु एवं ये पान आपण 3 ରୁ 4टी तुलसी पत्र नहीं नियंतु ये मझे भाव में थोई नियंतु एवं 3 ରୁ 4टी गोलमरीच रखु। देखिपे मुझे 3 ରୁ 4टी गोलमरीच किपर भाव में रखुची। यही गोलमरीच और तुलसी पान रखी सारापर फाड़े पियाज आड कर भल भाव में मोड़ी नियंतु। देखिपे मुझे भाव में मोड़ी नौ भल भाव में यहाँ मोड़ी आपण छेची कर यार रस सेवन करेंगे नचेत यहाँ आपण गोटा चोबई यार रस को ढोकी पारे और यार रस को ढोकी सारी यहाँ आप पार्टी काढ़ी पारे। तेबे आम आशा करुँ आज भिडियोटी आपण पसंद आसी आपड़ ये उपचार को ट्राए करूँ। देखिए आप ठंडा काश कफ समस्या आप संपूर्ण भाव में मुक्ति पाइपर। आगो कोई पर सब फिटनेस वीडियो देखा चाहूँगी आम चैनल को जमी सब्सक्राइब करूँ। जब भिडियोटी पसंद आसे लाइक कमेंट शेयर निश्चित करूँ। हाँ आपड़ जहाँ भी होम रेमेडी ट्राए कर प्रथम आप डाक्तर परामर्श नियंतु पर उपचार को ट्राए करूँ। से पर्यंत मु रही नमस्कार।